What's up guys, welcome to the new vlog. So I finally brought my XOR है ना, correct? XOR Yeah, XOR. देख सकते हैं ये XOR हेलमेट है और ये प्राइस मुझे गिरा है अराउंड 5000 समथिंग चेंज. यू कैन सी इसका मॉडल नंबर और ये सब आ रहा होगा. सो गाइस मैं XOR हेलमेट ला दिया है और इसकी फटाफट से अनबॉक्सिंग करते हैं. तो ये रहा हेलमेट विद XOR ब्रांडिंग के साथ. और इसके अंदर क्या क्या है, जस्ट यू कैन सी लाइक एक्सीडेंट जब भी होते हैं ना, जब ओ पॉजिटिव सब स्टिकर्स है जो आपकी हेल्थ के लिए बहुत सेफ्टी और अच्छा ब्लड ग्रुप के वो ब्लड ग्रुप के लिए लाइक दिस स्टिकर्स एंड XOR हेलमेट का भी स्टिकर है. और ये फ्लैश और नाइट राइड के लिए लाइक सेफ्टी के लिए. और दे ऑल्सो गिव मी दिस किचन यू कैन सी. और दिस इज द क्या बोलते हैं मैनुअल. एंड सो we'll see this the helmet you can see. तो चलिए से इसको निकालते हैं. तो गाइस फाइनली आप देख सकते हैं इसकी पैडिंग कैसी, एकदम A1 क्वालिटी में, एकदम प्रीमियम लुक जैसा आ रहा है. ये कौन सा कलर है आप गेस कर सकते हैं कुछ? और अभी डिफरेंट कलर. So this is how the helmet look like. Hope you like the helmet. और इसके पीछे जो नया भी है शायद प्लास्टिक का कुछ है, तो इसको निकाल के कुछ और भी लगा सकते हैं लाइक. तो यहाँ से देख सकते हैं. फिर यहाँ से और अलग हो गया. इट्स लाइक लुकिंग लाइक AGV हेलमेट होता है ना, उसके पीछे से वैसा आता है, पर ये प्लास्टिक का नहीं होता है, वो पूरा कवर हो जाता है. तो इसके साथ ये तो कैसे आप देख सकते हैं इसको. तो ये ड्यूअल वाइजर के साथ है, आप देख सकते हैं. सो यहाँ से खुल जाता है और यहाँ पे इसका वाइजर तो गिर गया वाइजर, ये ऊपर वाइजर नीचे, बस इस लाइक सेम AGV. तो मैं इसका पिन लॉक सिस्टम वाइजर है जो फॉग नहीं आता है और डबल वाइजर के साथ है. सन प्रोटेक्शन, UV प्रोटेक्शन कुछ भी कर सकते हैं. अच्छा भी है, अंदर भी है या अंदर के साथ. तो एक बार मैं पहन के दिखा दूंगा आपको. ये साइज है इसका, लार्ज साइज है, क्यों मुझे मीडियम साइज मिला गया था तो मैं लार्ज लिया. आपके ऊपर डिपेंड होगा. सो गाइस दिस इज आवर लुक. बहुत अच्छा हेलमेट लाइक यू विल गेट लाइक दिस PCI नॉन सर्टिफाइड ऑल हेलमेट्स. एंड ये देखो इसका वाइजर अप एंड डाउन, UV प्रोटेक्शन. एकदम बढ़िया. अभी मोटो ब्लॉगिंग जल्दी स्टार्ट होने वाला है और इसका पैसा